ताली हो जाए। जोरदार तालियां। तो आप बताओ, सबसे पहले इस प्रोडक्ट के बारे में पता कैसे चला आपको, किसने बताया? तारक जी ने बताया। बहुत बढ़िया। क्या बोला उनको उन्होंने? आपन घुंगड़ी मारछि बोले एटा गुटे नियंतु पकांतु। हाँ ठीक हो जाएगा। तो क्या हुआ आप बताओ उसके बाद? तापर मु ए प्रोडक्ट नहीं थिली गुटे किले गुटे फ्री बोला नाही मते गुटे का दरकार दियो बोले हाफ रेट रे नहीं थिले। तापर जेते बेले भी सोइबा समय रे नाखरे एपटे गुटे ड्रप एपटे गुटे ड्रप पके कर सोई पड़ुथिले। तापर मु तो पचारुथिली कमुछि कि नाही बोले नाही सेतकी केला बोले 2-3 दिन गला परे धीरे धीरे कमुथिला। तापर कहले जे एबे टिके साउंड कम होछि तमरो बोले कहछि।